मेरा नाम शिवम है और करेंटली अभी हम लोग बी कर रहे हैं और अभी जो हम जो प्रोजेक्ट बनाते हैं उसमें मैं अकेला नहीं हूँ मेरे कुछ कलीग्स भी हैं जो साथ में रहते हैं मिलकर काम करते हैं और ये जो अभी आप करेंट जो प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं ये हमने एक कैप्सूल कार बनाया है क्योंकि आए दिन हम लोग देखते हैं रोड पे रेगुलर जो कार चलती है प्रेजेंट में तो ये तो कार चली लेकिन फ्यूचर में किस टाइप की कार चलेगी और कैसे चलने वाली किस तरीके से वर्क करेगी उस कंसेप्ट को लेके हमने इसको आ, इस प्रोजेक्ट को लेके आगे बढ़ा और हमने एक फ्यूचरिस्टिक तो कैप्सूल कार बनाया जो फ्यूचर में चलेगा क्या है उसकी खासियत और कितना टाइम लगा बनाने में और कितने लोग थे जी बिल्कुल तो ये जो प्रोजेक्ट है इसको लगभग हम लोग को पूरे डिजाइन रेडी करने में लगभग 20 से 25 दिन गए क्योंकि फ्यूचरिस्टिक बनाने के साथ में इसको प्रैक्टिकल भी करना काफी जरूरी था क्योंकि हम सोच तो लेते हैं कि इमेजिनेशन कर लेते हैं कि ये इस तरीके से रहेगा और इस तरीके से काम करेगा लेकिन जब उसको प्रैक्टिकल करना पड़ता है तो उसमें काफी सारी डिफिकल्टीज आती हैं तो सबसे पहले हमने इसका डिजाइन रेडी किया डिजाइन के साथ में वो प्रैक्टिकली कैसे वर्क करेगा उसको भी हमने डिजाइन में इम्प्लीमेंट किया उसके बाद हमने उसको प्रैक्टिकल करना चालू किया तो अप्रोक्स आप बोल सकते हैं कि उसको बनाने में हमको डेढ़ से दो महीने गए और दो महीने के बाद में फाइनली हमने उसको कंप्लीट करके रोड पे टेस्टिंग किया और काफी अच्छे से ये चल रहा है अभी फिलहाल Speciality क्या है जो दूसरी व्हीकल uh, दू, के रूप में आपको मिल लेकिन करेंटली अभी कहीं पर रोड पे चल नहीं रहा लेकिन अलग अलग बड़ी बड़ी कंपनियां मल्टीनेशनल कंपनी, कंपनी अपने फ्यूचर कंसेप्ट कार पे काम कर रही है और उस पर काम करके फिर वो फ्यूचर में भी अभी नहीं आज से पचास सौ डेढ़ सौ साल बाद आपको इस टाइप की कुछ कार आपको रोड पे देखने के लिए मिले लेकिन ये जो अभी हमने कार बनाई इस टाइप की कार आपको दिखेगी नहीं डिजाइन दिख जाएंगे कंसेप्ट दिख जाएंगे वर्किंग में भी आपको कहीं पर नहीं मिलेगा जी स्पेशलिटी क्या है ये जो जी बिल्कुल अभी ये जो है कि जैसे ही पता है दिन के दिन कुछ ना कुछ नई चीजें बन रही है और हर एक चीज में सुधार हो रहा है और देखने जाएंगे आज से अगर 50 सौ साल पहले की गाड़ियां देखने जाओ और अभी में देखें तो दोनों में जमीन आसमान का फर्क है डिजाइन से लेकर हर एक चीज में तो इसकी एक स्पेशली स्पेशल चीज है कि इसका लुक जो हमने सबसे ज्यादा जिसपे काम किया है इसके लुक पे क्योंकि इसको एकदम फ्यूचरिस्टिक बनाने की हमने कोशिश कोशिश किया ताकि कोई भी देखे तो एक बार के लिए कंफ्यूज हो जाए कि ये चल ये है क्या तो एक तो इसका डिजाइन हो गया दूसरा इसका वर्किंग भी हमने जैसे आपको भी पता हमको भी पता कि दिन के दिन पेट्रोल से जो पॉल्यूशन हो रहा है वो बहुत हार्म कर रहा है तो लोग इलेक्ट्रिक पे जा रहे हैं तो इसको हमने फुल्ली इलेक्ट्रिक बनाया जिससे पॉल्यूशन भी नहीं क्रिएट करता है और अभी भी ये हमारा प्रोटोटाइप है इसपे हम काम कर रहे हैं और अभी भी समझ लीजिए इसका जो हम कंसेप्ट लेके चल रहे थे एक फ्लाइंग कार के रूप में लेके चल रहे थे होवर कार को लेके चल रहे थे लेकिन इसको फ्लाइंग कार बनाने के लिए हमारे पास बजट ही नहीं था लेकिन करंट में हमने इसका लुक और डिजाइन इस हिसाब से बनाया है कि रोड पे चल सके लेकिन इन फ्यूचर कभी हमारे पास अगर पैसे बनेंगे बजट कहीं से होगा तो यही जो सेम कैप्सूल कार है इसको हम जमीन से उठ के हवा में उड़ा के भी दिखाएंगे ऐसे हमारे कोशिश भी हमने लगभग कंसेप्ट काम भी करना स्टार्ट कर दिया है लेकिन बजट की वजह से थोड़ा रुक रहा है लेकिन अगर भविष्य में होगा तो इसको हम हवा से भी जमीन से ऊपर उठ के भी इसको उड़ा के दिखाएंगे रिस्पांस कैसा रहा जब आपने उसको रोड पे टेस्टिंग किया जी बिल्कुल एक्चुअली कैसा है कि आ, इसके पहले भी हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट बनाए और हम लोग कोशिश करते हैं हर बार कुछ इसको यूनिक स्टाइल दे ये भी उसी में से एक था जब ये रोड पे निकलता था लोगों के एक ये होता था कि ये है क्या राउंड राउंड दिख रहा है एकदम पैक है पूरा लोग साइड से रोक के पूछते थे भैया ये क्या बनाया है ये चल कैसे रहा है क्योंकि इसके ना व्हील दिखते थे आगे पीछे का पूरा पैक रहता था फ्यूचरिस्ट डिजाइन रहता था तो एक लोगों का अजीब सा मतलब होता है ना कि देख के भाई ये क्या है और कैसे चल रहा है उस टाइप पे हमको रिएक्शन लोगों के रोड पे एक डेवलप कर रहे हैं हमने काम किया और बड़ी बड़ी कंपनियां इस पे सालों साल काम करती है तब उसको रोड पे जाके टेस्ट करती है तो कहीं ना कहीं इस पे और भी अच्छे से काम करके भविष्य में इस चीज को हम रोड पे भी लेके आके उतार सकते हैं और डेली रूटीन में लोगों को यूज आए इस हिसाब से भी इसको हम लोग करके यूज कर सकते हैं जी जी आ, सबसे पहले तो मैंने आपको बताया था इसके डिजाइन है जो ओवरऑल हमने फ्यूचरिस्टिक बनाया है दूसरे इसके वर्किंग भी हमने फुल्ली इलेक्ट्रिक किया है क्योंकि आने वाले टाइम पे ये पूरा इलेक्ट्रिक चलेगा और इसका जो ऑपरेशन है ना ये अगर आप देखेंगे इसमें आपको कोई स्टेयरिंग नहीं दिखेगा क्योंकि आगे हम कोई हैंडल पकड़ के नहीं चला रहे इस पर हमने दो दिया है करेंटली एक पे हमारा वर्किंग चल रहा है जो जॉयस्टिक से चलेगा मोबाइल से हम इसको ऑपरेट कर सकते हैं पूरा और दूसरा एक मैनुअली हमने हैंडल दिया जो स्टेयरिंग आगे नहीं है हमारे हैंड पे आपने देखा होगा कि जब पायलट चलाता है उसका हैंड किस हिसाब से उस हिसाब का हमने एक हैंडल दिया है इसको पीछे मैनुअली है अभी फिलहाल लेकिन करेंटली हम इसको ये मोबाइल से और जॉयस्टिक से ये दोनों से हम इसको ऑपरेट कर सकते हैं जिसका वर्किंग और टेस्टिंग हमारा कंप्लीट हो चुका है और दिन के दिन हम इसको एकदम एआई के थ्रू कंट्रोल uh, हो और फुल्ली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू ये पूरा वर्क करे उस पर भी हमारा काम चल रहा है और टाइम uh, थोड़ा कम है लेकिन हम इसको कोशिश करें काफी जल्दी कंप्लीट करने के लिए और भी इसमें धीरे धीरे इंक्लूड करेंगे और भविष्य में इस पर और भी फ्यूचरिस्टिक स्टिक बना के हम इसको लेके आएंगे વિટેક એન્જિનિયરિંગના વિદ્યાર્થીઓએ બનાવેલી ફ્યુચરિસ્ટિક કેપ્સ્યુલ કારને જોઈ લોકો તંગ રહી ગયા ચાર ગુણ્યા છની આ ફ્યુચરિસ્ટિક કન્સેપ્ટ કેપ્સ્યુલ કારમાં દેખાતી દેખીતી રીતે સ્ટેરિંગ છે જ નહીં સુરત શહેરમાં જાહેર રોડ ઉપર શેરિંગ અને વ્હીલ વગરની કાર જોઈને સકો આશ્ચર્યચકિત થઈ ગયા છે ને કારણ કે આ કારની ડિઝાઇન અને કારકર્તા કરતા છે ને બીટેક એન્જિનિયરિંગના છેલ્લા વર્ષના ત્રણ વિદ્યાર્થીઓ દ્વારા બનાવેલી આ ફ્યુચરિસ્ટિક કન્સેપ્ટ કેપ્સ્યુલ કાર સંપૂર્ણપણે ઇલેક્ટ્રિક છે અને અંદાજે ત્રણ મહિનામાં આ વિદ્યાર્થીઓ એવી કાર બનાવી દીધી છે કે જે અત્યાર સુધી ભારતમાં જોવા મળી નથી વિદ્યાર્થીઓનો આ ખાસ પ્રોજેક્ટ ફ્યુચરિસ્ટિક કન્સેપ્ટ કેપ્સ્યુલ કાર પર આધારિત છે અને પર્યાવરણને ધ્યાનમાં રાખીને વિદ્યાર્થીઓ દ્વારા કાર બનાવવામાં આવી રહ્યા છે આ કાર આ કાર પાંત્રીસ કિલોમીટરની ઝડપે ચાલે છે અને એક વખત ચાર્જ કરવાથી તે એસી કિલોમીટર સુધી ચાલે છે અને આ કાર પર શેરિંગ નથી જો શેરિંગ નથી અને તે જોયેસ્ટિક અને મોબાઈલથી ચાલે છે અને હમણાં દિવસોમાં તેને એઆઈ થી ઓપરેટ કરી શકાશે પાંડેસર આ વિસ્તારમાં વિદ્યાર્થીઓ દ્વારા આ ફ્યુચરિસ્ટિક કેપ્સ્યુલ કારનું એસેમ્બલિંગ કરવામાં આવ્યું છે અને ચાર ગુણ્યા છની આ ફ્યુચરિસ્ટિક કોન્સેપ્ટ કેપ્સ્યુલ કારમાં વ્હીલ જોવા મળશે નહીં તેનું એસેમ્બલિંગ કરવા વિદ્યાર્થીઓએ જરૂર વસ્તુઓ ખરીદવું પડશે અન્ય વસ્તુઓ તેઓ સ્ક્રેપની દુકાનમાંથી લાવ્યા અંદાજે પાસઠ હજારના ખર્ચે વિદ્યાર્થીઓ આ કાર બનાવી છે તેમણે આ પ્રોટોટાઈપને જાહેર રસ્તા ઉપર શેરિંગ માટે ટેસ્ટિંગ માટે ઉતારી હતી અને રાહદારીઓ જાણે કેપ્સ્યુલ કન્ફ્યુઝ થઈ ગયા હોય કે રોડ ઉપર આ શું ચાલી રહ્યું છે આ અંગે વિદ્યાર્થી શિવમ મૌર્યાએ જણાવ્યું કે અમે એક એવી કાર બનાવી છે જે ભવિષ્યમાં લોકોને દેખાશે તેની ડિઝાઇન સાથે તેનું સંપૂર્ણપણે ઇલેક્ટ્રિક હોવું અને સ્ટેરિંગ વગર હોવું એ ખાસ ખાસિયત છે માત્ર ડિઝાઇન એકથી દોઢ મહિનામાં તૈયાર કરવામાં આવી છે આ કાર રીતે કામ કરે છે એક મેન્યુઅલી અને જોયસ્ટિક સાથે ફોન દ્વારા ઓપરેટ થાય છે આ સમગ્ર ડિઝાઇનને આર્ટિફિશિયલ ઇન્ટેલિજન્સ પર આધારિત બનાવવા જઈ રહ્યા છે જેને માટે અમે કારની આગળ અને પાછળના ભાગે સેન્સર લગાવીશું જેથી આગળ અથવા પાછળ વાહન નજીક આવે તો આપોઆપ બંધ થઈ જશે આ કારની પ્રોટોટાઇપ છે